you all? Yes. Ma'am, we are fine. Since you are all awesome. How are you? I am good too. Thank you so much. And please turn your cameras on. Ma'am, I'm very happy today. You're very happy today, Malik. And why? Ma'am, reason? हाँ स्कूल बंद हो गए इसीलिए फिर से नो मैम मैम बिकॉज मैम मैम आज ना मैम बहुत मैम मैम बताऊं क्या हुआ आज बताओ बताओ मैम टेल मी इन इंग्लिश मैम टुडे माय PS5 इज कम ओ कांग्रेचुलेशंस मैम माय ओन PS5 ओके वेरी गुड बट व्हाई डिड यू गेट अ PS5 Ma'am, my father said me that in half yearly exams, if you take full marks, so I bought you a PS5. And ma'am, I try my best, so ma'am, I got full marks. So, ma'am, my father, ma'am, bought me a PS5. Great, PS5, great, congratulations. But that does not mean that the agla evaluation shuru hone wala hai. So Malik, you will promise me till your exams are not over, you will not play PS5. Yes ma'am, abhi nahi ma'am, baad mein. Ha, pakka, exams khatam ho, after that you keep playing with your new PS5 because you deserve it, all right? Yes ma'am. Good job. So Malik is very happy. He will pray. जब भी कुछ नया लाते पूजा करता है मौलिक विल प्रे ना फॉर हिज PS5 कि टूटे ना भगवान खराब ना हो जाए जल्दी मैम यस मैम बिकॉज़ मैम लिटिल ब्रदर इज वेरी नॉटी मैम ओके या सो यू नीड टू कीप इट सेफ देन यस मैम या समवन एल्स हाउ इज सोफिया फीलिंग टुडे हाउ आर यू सोफिया आई एम फीलिंग हैप्पी शी इज फीलिंग हैप्पी एंड शी इज नॉट फीलिंग कोल्ड It seems that Sophia is in some other place and I am in some other place because I'm wearing a thick cardigan and she's just wearing a t-shirt, right? ठंड नहीं लगती बेटा? मैम लगती है मैम. फिर कपड़े मोटे क्यों नहीं पहने? मैम क्योंकि मम्मी वॉश कर रही है ना ड्रेसेस तो फिर पहनूंगी. Okay, no problem. All right, but wear warm clothes, all right, because the weather is changing, so you might be prone to some illness, okay? And where should be the air? Yesterday it was rainy little bit. All right, the air quality is also not good, so we need to protect ourselves by eating good food and by keeping our immunity strong, yes or no? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Great. Now, today, what we will be starting with, what we will be talking about today is we'll be talking about a story, okay? And this story that I'm telling you about is about a girl who was in love with the rainy season. Kis kis ko rainy season pasand? Ma'am, mere ko to ma'am. Mummy! And Sophia, why do you like rainy season? Mama, I'm like, ma'am, because the rainy season. सोफिया आंसर दे रही है पर आवाज तो लड़ लग रहा है मुझे तो या सोफिया कैन यू टेल मी व्हाई डू यू लाइक रेनी सीजन मैम बिकॉज़ उसमें मैं नहाने का मैम क्योंकि बारिश को देख के ना हार्ट में बहुत अच्छा लगता है ओके वेरी गुड रियान व्हाई डू यू लाइक रेनी सीजन
मैम आई लाइक रेनी सीजन बिकॉज मैम रेनी सीजन मतलब रेनी सीजन का अपना एक अलग मूड होता है मैम. बारिश को मैम बाहर एंजॉय करना मैम, नाना बाहर मैम देखना मैम बहुत मजा आता है. Alright, good. But most of the children do not like rainy season. Okay. Yes. So there was this girl by the name of Priya, and she loved rainy season. And the only reason that Riya liked rainy season was because us mahine mein uska birthday aata tha, right? So who doesn't like birthdays, right? Mam, actually mam main baat batau, mere ko na rainy season pasand hai thoda bahut kyunki usme bhi mera birthday aata hai, mera bhi. Right, exactly. So most of the children jiska rainy season mein birthday aata hai pasand karte hai. Why? Because there is a lot of people coming over, giving you gifts, you wear new clothes, your demands are fulfilled, yummy yummy khane ko milta hai. Aur us din jo bhi batmashi karo log maaf kar dete hai because birthday mein kisi ko daantna nahi chahiye, right? Yes, aur iska fayda bacche log bahut lete hai, right? Ye to bahut utha hai मैम. मेरे को मैम आपको बता मेरे लास्ट बर्थडे पे क्या हुआ. No, not right now. Let's finish with the story, okay? So this was one of the birthdays that happened in 2018, and her mother remembered this birthday because what had happened is a lot of people had come to the birthday party wearing different clothes, different dresses, right? And us bheed ke beech mein ek ladki thi jo koi bhi usko notice nahi kar raha tha. No one was looking at the child. No one was talking at her. No one was even speaking to her. Okay. And that was really surprising, right? So, and she was not even dressed properly, and she did not even wear, you know, good clothes. Neither her hair was combed properly. So the mother was also surprised. Who is this girl who's come? Because I've never ever seen her. So this mother goes to Riya's mother goes to this child and questions, Beta, aap kaun ho? And what's your name? So she says, my name is Navya, and I am the daughter of my mother, and she works in your house. She cleans the house and all. And then mother is all shocked because she forgot to invite. And she says, Beta, aapko kisne invite kara? And she says, Riya invited me for the birthday party, auntie. And the mother really felt very happy. Kyunki wo bhul gaye the that about the maid's daughter, but Riya remembered her and called her. And while the birthday party was happening, everyone was eating, everyone was talking with their friends, playing with one another, you know. This girl was quiet. She did not have anyone around, you know, and she was lost and she was all lonely. And while all these things happened, what Riya realized was, koi usse dekh bhi nahi rahi hai, koi usse baat bhi nahi kar rahi hai, akeli se hai, chupchap se baithi hui hai, right? So what Riya does, Riya takes the mic and said, we have an amazing singer tonight in this room, and that's no one else but Navya. So Navya is all shocked because she did not know that Riya knows that she sings well. When Navya was called on the stage, everyone was looking at her, making fun at her while she was walking on the stage. But when she started singing, she wowed the audience with her superb song. And after that song was finished, everyone came to Navya, everyone started talking to her, and everyone started playing and everyone became friends with her. Now, pehle jab wo party mein aayi thi, did anyone looked at her? Did anyone notice her? Mom, no. No. So,
जब हम नोटिस नहीं होते क्या हमें अच्छा लगता है या बुरा? मैम बुरा लगता है। बुरा लगता है क्योंकि अगर कोई नोटिस ही नहीं कर रहा तो मैम फिर वो लगता है कि यार कोई नोटिस नहीं कर रहा, ये हो रहा है, वर्कशॉप इज आई एम हियर टू। व्हाट इज द टॉपिक ऑफ द वर्कशॉप एवरीवन? आई एम हियर टू। राइट, तो इसका मतलब क्या है? आई एम हियर टू का मतलब क्या है? वेरी गुड, मैं भी यहाँ हूँ, कोई मुझे भी नोटिस करे कि मैं भी यहाँ हूँ। सो हाउ टू मेक योर सेल्फ नोटिसेबल टू अदर पीपल इज वेरी वेरी इम्पोर्टेंट। लाइक मौलिक राइटली सेड, अगर कोई तुम्हें नोटिस नहीं करता तुम्हें बुरा लगता है। फॉर एग्जाम्पल, लेट्स टेक एन एग्जाम्पल, मौलिक का बर्थडे, मौलिक नया कपड़े पहन के आ गया और ना किसी ने उसे नोटिस किया, ना इस किसी ने बोला कि अच्छे कपड़े है आज, कुछ नहीं बोला ऐसे, तो हाउ विल मौलिक फील? अंदर ही अंदर सोच करूंगा यार कोई नोटिस क्यों नहीं कर रहा, मैंने क्या करा जो सब लोग मुझसे बात नहीं कर रहे। Exactly, because everyone in this world are different from one another. सारे एक जैसे नहीं होते, सारे अलग अलग होते, कुछ कुछ होते हैं जो बात करते हैं। राइट, सारे अलग अलग होते हैं, पर सारे लोग चाहते हैं कि भाई कोई मुझे भी देखे, कोई मुझे भी तारीफ करे, कोई मेरी भी अच्छी बातें करे, किसी को भी पता हो कि मैं यहाँ पे हूँ। राइट, सो हाउ डू वी मेक दैट प्रेजेंस फेल्ट बाय अदर्स इज वेरी वेरी इम्पोर्टेंट। A lot of times what happens is, हम ऐसे क्या होता है स्कूल में, रोल नंबर वन, रोल नंबर टू, रोल नंबर थ्री बोल दिया, और किसी का रोल नंबर बुलाया तो बोल देंगे मैम एबसेंट है, तो फिर अचानक से आवाज आता है मैम प्रेजेंट हूँ, होता है यस और नो? यस मैम। राइट, यस मैम। दैट थिंग्स हैपन, बहुत बार होता है, कभी कभी ये ऐसे होता है, बर्थडे पार्टी को किसी पर सभी को इनवाइट करा, वो एक लड़की आई भी गई भी पता भी नहीं चला, वो आई भी थी या नहीं किसी को पता नहीं, और फिर हम बोलेंगे यार वो तो आई नहीं थी, तो फिर हम बोलेंगे नहीं यार आई थी, मैंने तो देखा था उसे। यस और नो? यस मैम, मेरे बर्थडे पर भी ऐसे ही होता है। राइट, सो वेरी, मेरा दोस्त आया गिफ्ट देके चला गया। Right, so very, very important in life that we need to make our presence felt. Okay, but presence felt भी दो तरीके से होता है, अगर अच्छी चीज करो तो भी प्रेजेंस फेल्ट होता है, अगर बुरी चीज करो तो भी। दोनों में मैम सब लोग नोटिस करते हैं। Right. So, do you want to be noticed in a good manner or a bad manner? Ma'am, on good manner. Good manner. Good manner, right? अगर तुम किसी का खून कर दो, तो भी तुम्हारे न्यूज़पेपर पे फोटो आएगा। फोटो आएगी। अगर तुम अच्छे काम करो, तब भी तुम्हारे न्यूज़पेपर पे फोटो आएगा। मैम, इन दोनों में डिफरेंस ये होता है कि अगर हम कोई बैड, छुप छुप के रहना पड़ता है। मैम नहीं मैम, अगर हम कोई बैड चीज में अपने वो करते हैं और सब हमें बैड चीज में नोटिस करते हैं, तो सब लोग मैम हमारे बारे में बुरा सोचने लगते हैं, हमारे को गंदा समझते हैं, हमारे इंप्रेशन भी गिर जाते हैं लोगों के सामने। यस मैम, और अगर हम गुड में करते हैं तो सब लोग सोचते हैं और फिर सब लोग हमें अच्छा सोचते हैं, अच्छा सोचते हैं, सब हमसे बातें करते हैं। मैम हम अंदर ही अंदर मैम डरने लगते हैं, मैम अगर हम गलत काम कर रही होती है। देखो तुम सभी को लगता है, और मैम जब सब कोई हमसे बात करता है गुड मैनर्स में या कुछ ऐसे करता है, तो हमें भी लगता है यार मैं भी कुछ, मतलब मैंने भी एक अच्छा काम किया कि सब लोग मेरे को प्राउड, मेरे को भी प्राउड फील करवा रहे हैं, खुद भी इनको अच्छा लग रहा है कि मैं, इसने ऐसा काम किया है। राइट, वेरी गुड।
सो तुम सभी को पता है, बट वॉट इज मोर इम्पोर्टेंट, नोइंग तो सबको नो, दे नो इट राइट, बट वॉट इज मोर इम्पोर्टेंट इज टू practice what we know, right? So yes. In life you can make your presence felt in two ways, by doing good and also by doing bad. Kyunki teacher ko bhi acche bacche bhi pata hota hai kaun hai class ke bure bhi hai, wo bhi pata hota hai, acche aur bure dono pata hote hai. Exactly, but how to make your presence felt is by making them happy or by making them angry is your But, yes, ma'am, dono, ma'am, hota. Okay, Maulik, now quiet. Now what I want you to tell me is hum kya kya kaise hum logo ko notice apne aap ko notice kara sakte hai logo ke samne. Ma'am, may I tell please? Yeah. Okay, ma'am. Ma'am, hum apne ma'am notice karwane ke liye ma'am hum koi अच्छा काम भी कर सकते हैं मैम, जैसे किसी की मैम हमने हेल्प कर दी या मैम, और मैम हमने कुछ मैम जैसे मैम कोई मैम हमारा मैम हमसे कोई बड़ा आया है और मैम वो मैम बार मैम उस मैम कोई जगह नहीं दे रहा आने की या ऐसा कुछ हो रहा है या फिर उसे कोई दिक्कत हो रही है, तो मैम हम उसे जाके मैम उसकी मदद कर सकते हैं और इस तरीके से सब लोग भी देखेंगे कि यार ये तो मतलब सबकी हेल्प कर रहा है, कितना प्रॉपरली बिहेव, इसकी अच्छी गुड हैबिट्स में इसकी अच्छी कितनी गुड हैबिट्स हैं। ऑलराइट, वेरी गुड मॉली। अब सेकंड खुशी विल टेल मी, खुशी हाँ बताओ। यस मैम। मैम दूसरों को अपने ऊपर नोटिस लाने के लिए मैम हम सबकी जो है उनकी मदद कर सकते हैं, एंड मैम जैसे ट्रेन में कोई एक आंटी आए हैं बूढ़ी, तो हम उन्हें अपनी सीट दे सकते हैं और वो सब जो लोग बैठे हैं वो देखेंगे कि तो बहुत अच्छे बच्चे हैं। Right, exactly. Maulik and Khushi said the okay, wait. Maulik and Khushi said the same points, that is to help others. When we go ahead and help people, then we make our presence felt in a good way, because hum acha kaam kar rahe hain aur dusre bhi jab hame presence feel kar rahe hain unse use happy feel ho raha hai, sad nahi feel ho raha hai. But now let's take an example. I come to the school, I'm your new teacher, right? फर्स्ट दिन आई मैं आपके स्कूल में, और मैं जैसे ही आ गई मैंने मेरे दोनों पैर जो है वो टेबल पे ऐसे और ऐसे करके रख दिया, तो एंड व्हाट विल यू थिंक अबाउट मी? मैम हम ये सोच मैम यू आर वेरी वेल, यू आर नॉट इल मैनर, आई एम इल मैनर, और क्या सोचेंगे मैम कि यार ये तो एकदम से ऐसा, दे डोंट हैव मैनर्स मैम, क्यों आई डोंट हैव एनी मैनर्स, वेरी गुड. Now tell me, if I come to the school and I do like this, जैसे यहाँ पे मैं किसी के साथ बात नहीं कर, पर मैंने ऐसे देखा सभी को, what will you think about me? हम सोचेंगे, मैम हम सो worried, मैम हम इनसे exactly, you will be scared of me, you will think, hey. बहुत ही स्ट्रिक्ट होगी ये टीचर, तो मैम बहुत स्ट्रिक्ट है मैम, हम एकदम से सोचने लगे बहुत डांटती है मैम, ये बहुत डांटती है, एग्जैक्टली, सो यू विल थिंक ऑल दिस थिंग्स राइट, सो द फर्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग वी नीड टू टेक केयर इज आवर बॉडी लैंग्वेज, इफ आई बॉडी लैंग्वेज इज मोस्ट इंपॉर्टेंट, बॉडी लैंग्वेज, the way you sit in the class, the way you know behave in the class, behave in the class, that makes your presence felt. Just imagine, there is, today is my first day, I'm coming to your class in the school, and ek bachcha aise baitha, dusra bachcha, teesra bachcha, chautha bachcha, to मुझे देख के क्या लगेगा यार, कैसी क्लास है, इनको क्या पढ़ाओ, ये तो खुद ही पढ़ने में इंटरेस्टेड नहीं है, exactly. So the first way you can make a positive impression or your presence felt is if koi bachcha aise kar raha hai,
राइट एंड स्ट्रेट बैठा हुआ है और स्माइल कर रहा है तो मुझे तो मैम इंटरेस्टेड है आप बच्चे पढ़ने में और वो एक्टिव है राइट दैट शोस दैट दैट चाइल्ड इज सो ईगर टू लर्न इट शोस ही इज सो एक्टिव ही इज सो पेइंग अटेंशन एंड दैट इज हाउ आई मेक माय प्रेजेंस फेल्ट बाय सिटिंग इन द राइट बॉडी लैंग्वेज द नेक्स्ट थिंग चिल्ड्रन डू ऑल द टाइम इज मैम मुझे आता है मैम मैं बोल दू मैम मैं बता सकती हूँ मैम अरे मुझे आता है मैम कुछ की आवाज नहीं आ रही है मैं बता दू मैम आंसर मैं बता दू एक्सक्यूज मी मैम मैं कैन आई मैं आई बोलती हूँ दिस ऑल्सो मेक्स योर प्रेजेंस फेल्ट दिस ऑल्सो मेक्स योर प्रेजेंस फेल्ट बट डू यू थिंक द प्रेजेंस इज फेल्ट इन अ गुड वे और अ बैड वे बैड वे मैम And the teacher knows that all the answer knows the answer, but we should raise our hand. Exactly. But if there is a child who's just raising the hand like this and waiting for her turn, I'll say, Ashley, she's such a good girl. And I'll remember her name. She has patience. Because she has patience, right? Now, let's talk about another thing, the way you dress up. Kitne bacche kaise karenge? Shirt ka collar aise laga ke. जो आईडी कार्ड है मेरा ऐसे लटकता है पीछे लटका दिया बाल ऐसे खड़ा करके एंड देन जूता शर्ट बाहर निकाल के पैंट के बाहर और बोलेगा मैम कैन आई कम इन मैम वो नॉटी बच्चे देन व्हाट डू आई से मैम कैन गो टू द वॉशरूम मेक योरसेल्फ क्लीन एंड देन कम राइट सो ही मेड हिज प्रेजेंस फेल्ट बट डिड ही मेक हिज प्रेजेंस in a good manner no so you need to understand that you need to be well groomed even in the online classes I tell so many children jao children apne baal baandh ke aa jao don't leave your hair so they made their presence felt no but, ma'am hamara presence jo ma'am wo खराब हो रहा है सबके सामने एग्जैक्टली सो इट्स वेरी वेरी इम्पोर्टेंट टू ड्रेस वेल व्हेन यू ड्रेस वेल देन यू लुक एवरीवन विल लुक एट यू एंड से आ कितनी अच्छी लग रही है व्हेनेवर यू गो टू शादियां व्हेनेवर यू गो टू वेडिंग्स घर का कपड़ा पहन के जाते हो मैम नहीं मैम आलीशान कपड़े नहीं लोगे मैम मतलब मैम शॉपिंग करते हैं मैम Go then for shopping. Formal dresses. Right. Formal dresses, ma'am. Traditional kapde pehne. You wear traditional clothes. You wear new clothes. You match everything, and you go to the wedding. And then people will look at her and say, "Ah, Asta is looking so pretty today. What did she do? She made her presence felt by dressing up properly. But agar Asta nightgown pehne ke aa jaye, arre." नाइट गाउन आई थी वो शादी में बताया आस्था बट शी मेड अ प्रेजेंस फेल बट नॉट इन अ गुड वे मैम शी विल बी नोटिस बट इन अ बैड मैनर इन अ लाफिंग मैनर राइट अ लॉट ऑफ चिल्ड्रन इन द स्कूल आल्सो व्हेन वी सी दे फाइट अ लॉट दे यूज बैड वर्ड्स दे यूज बैड लैंग्वेजेस राइट एंड देन दे कूल डाउन एंड दे सिट Right? So, that is again making your presence felt in a negative manner. If you are polite to people, if you are nice to people, and if you speak softly, politely, and you wait, agar gussa aa raha hai, to bhi thoda sa shant ho jao, karke shant ho jao, aur jawab do, then you will always be liked by people. You people will always love your presence. अरे नविका नहीं है इसे बुला लेते हैं यार पर अगर जो झगड़ा लू है अरे थैंक गॉड नहीं आया इसको नहीं बुलाते मैम हम कभी कभी ये सोचते है कि यार ये कितना अच्छा है यार ये कितना वैसा इसको बुला लेते हैं यस मैम लेकिन अगर वो मैम ऐसे मैम मार वार रहे तो सब सोचते यार इससे तो दूर ही रहो एग्जैक्टली सो अगेन
being calm, being cool, having patience is something that will make your presence felt. A lot of time we don't respect people. We don't respect our elders. The wrong words, wrong languages. We speak, no, that is that part is done, but we don't respect our elders. For example, mommy made something for you and we say, "Are yaar, mommy, kya किया नहीं खाना मुझे ये तो ये सब्जी तो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, yes, ma'am, होता है। अरे पापा कौन से कलर लेके आ गए ये कलर तो मुझे पसंद ही नहीं है, होता है। मैम मैं तो मैम ऑल वेजिटेबल्स खा लेती हूँ। अरे पापा का क्या ला दिया आजकल का तो ये फैशन ही नहीं है। एंड yes, ma'am, मैं बोलता हूँ। एंड देन द प्रॉब्लम इज तुम कुछ ड्रॉइंग करके दो और बोला हैप्पी बर्थडे पापा, पापा ने कभी देख के बोला है ची कितना गंदा ड्रॉइंग है, ड्रॉइंग करना भी नहीं आता, इतने गंदे ड्रॉइंग ना मेरे को ना नेक्स्ट टाइम देना मत। डज योर पेरेंट्स डू दैट? मैम नो, मैम हमारे नहीं करते। मैम नो ऐसे नहीं कहते, मैम अगर थोड़ा मैम बिकॉज़ दे मैटर योर लव हाउ मच यू हैव क्रिएटेड देम, कि इसे इंप्रूव कर लो, बाकी हाउ मच लव बट इंप्रूव कर दो इतना ज्यादा हर्ट ना हो मेरा बच्चा, मेरे बच्चे को बुरा ना लगे बोल के वो गंदा सा ड्रॉइंग भी वो रखे रखते है जिंदगी भर। मैम ये ऐसे ऐसे मेरे राइट एंड यू पीपल तुम्हारे लिए सब कुछ रेडी मिलता है फिर भी हम कंप्लेन करते रहते हैं, फिर भी हम रिस्पेक्ट नहीं दिखाते। Do you think that's how you want to be remembered? No, ma'am. Do you want people to make your presence? मैम हम भी चाहते हैं कि उनका मैम जैसे अब वो हमारे खुशी के लिए मैम वो गंदी से गंदी ड्राइंग अपने पास रखते, तो मैम हम भी उनके प्रेजेंस मैम चाहे वो गलत ले आए पर हमें भी उनका हर्ट नहीं ब्रेक करना चाहिए। Exactly. So, if you actually don't like also and you keep it with you and ek do baar pehen lo, sabse khushi tumhare parents ko hi hoga. Jab tum trophy leke ghar aate ho aur papa ne dhyan bhi nahi diya, kya karoge tum? Man man mein kya bologa? Dekho, trophy leke aaya hu, phir bhi mummy papa dekh hi nahi rahe mere trophy ko, to kya fayda trophy jeetne ka? Ma'am, sometimes my dad does or my mom doesn't do this anytime. Sometimes my dad does. Right. So how do you feel, Navika? Ma'am, I feel so bad. I feel angry. You feel angry. Just imagine your parents work so hard for you and they do the same thing with you. Ma'am, you do the same thing with them. So don't you think they might also feel hurt? Yes, ma'am. So, जैसे मैम हम एंग्री हो रहे हैं या दुखी हो रहे हैं मैम उन्हें भी तो मैम बुरा लगता होगा ना। एग्जैक्टली सो वेरी वेरी इम्पोर्टेंट यू नीड टू गो अहेड एंड रियलाइज दैट बिकॉज व्हेन यू स्टार्ट डूइंग द राइट थिंग्स पीपल विल ऑलवेज वांट योर प्रेजेंस एंड योर प्रेजेंस विल स्प्रेड हैप्पीनेस योर प्रेजेंस विल स्प्रेड दैट जॉय। अनदर थिंग आई हेट is being when we are not punctual. कितनी बार होता है कभी कभी हमने घर पे डिनर पे किसी को इनवाइट करा है बोलेंगे हाँ यहीं पे हूँ आ रही हूँ 10 मिनट 20 मिनट हो गया नहीं आया। 10 मिनट का बोल के 1 घंटा हाँ बोलेंगे अरे 10 मिनट का बोला था आए नहीं हाँ पहुंची नहीं वाली हूँ फिर भी नहीं आती अरे जाम था इतना ज्यादा राइट मैम जाम वाम कुछ नहीं होता वो मैम निकलते ही लेट है। एग्जैक्टली सो देयर आल्सो यू नीड टू रिस्पेक्ट द टाइम यू नीड टू बी पंक्चुअल इफ यू आर पंक्चुअल देन यू मेक योर प्रेजेंस फेल्ट। अ लॉट ऑफ टाइम्स चिल्ड्रन कम टू स्कूल लेट राइट और टीचर बोलते हैं हमेशा यही काम करते रहते हो आप हमेशा टाइम पे नहीं आते एंड देन देयर आर सर्टेन चिल्ड्रन हु ऑलवेज कम टू स्कूल ऑन टाइम तो टीचर क्या बोलती है देखा है हर्ष को देखा है सोफिया को हमेशा टाइम पे आती है स्कूल पे कितने अच्छे बच्चे है सीख लो कुछ। सो व्हाट आर दे डूइंग दे आर मेकिंग देयर प्रेजेंस फेल्ट बाय कमिंग टू स्कूल ऑन टाइम दैट्स व्हाई
लोग तुम्हें क्या बना रहे, एग्जाम्पल बना रहे कि इसकी तरह बनो, इस तरह से काम करो, राइट? ओके रुद्रांकित, एंड अ लॉट ऑफ टाइम्स क्या होता है, वी डोंट मेक आवर प्रेजेंस फेल्ट बिकॉज ऑफ डर. हमारी सबसे बड़ी प्रॉब्लम ही है हमारा डर. डर तो जिंदगी में ये चीज सोच लो दैट इफ यू वांट योर प्रेजेंस टू बी फेल्ट वी नीड टू स्पीक अप व्हाट इज राइट. अ लॉट ऑफ टाइम्स क्या होता है, हमारी दोस्त कुछ गलत करती है पर हमें डर लगता है बोलने के लिए कि तुम गलत हो, राइट? क्योंकि हमें लगता है अगर अरे हम दोस्त को गलत बोल देंगे तो दोस्ती खराब हो जाएगी, दोस्ती टूट जाएगी. पर बोलना भी तो जरूरी है क्योंकि जो दोस्त है उसको आपकी, उसको आपने गलती नहीं बताई उसकी, तो इम्प्रूव कैसे करेगा, पता कैसे चलेगा कि गलती की. यस और नो? Mam, when sometimes happen, mam, with me, mam, every time, mam, just I have girls in my class, so mam, they make group and just make laugh of any other girl. I'm sorry. Mam, like हमारे ऐसे होता है ना, जैसे कि mam, three girls मिलके mam एक girl का mam मजाक उड़ाते, लेकिन mam ने हमें किसी का भी fun नहीं बनाते हैं कभी भी. Right, exactly. And a lot of times हम क्या सोचते हैं, mam ने question पूछ दिया, ठीक है, खुशी को answer पता है. तो खुशी क्या करेगी, बोलू या ना बोलू यार, बोलू या ना बोलू या ना बोलू. और फिर उसका आंसर हर्ष ने बता दिया, मैम ये आंसर. मैम ने बोल दिया, हर्ष गुड जॉब, सही जवाब. तो खुशी मन मन में क्या सोचती, काश मैंने हैंड रेस कर लिया होता तो मैम मेरे को प्रेस कर रहे होते. होता है या नहीं? मैम मेरे साथ बहुत बार हुआ है. तो कभी डरना मत. The more you speak up, the more better you become. The more you speak up, the more your presence will be felt. जो बच्चा बोलेगा ही नहीं, सारे आंसर्स पता है, चुपचाप बैठी रहेगी, मैम को कहीं से पता चलने वाला है, इसको सब कुछ आता है. Right. So in order to make your presence felt, you need to speak up. You need to open up and talk to people. You need to tell answers. ये मत डरो कि मैंने ना कॉम्पिटिशन में सारे मेरे पे हंसेंगे तो मुझे पार्टिसिपेट नहीं करना, क्या मैं हार गई. तो ये सारी चीजें तुम्हारी प्रेजेंस को फील नहीं कराएंगे. ये सारी चीजें जो तुम करते हो डर के मारे कि मुझे नहीं पार्टिसिपेट करना, मुझे नहीं आंसर करना, वो फीलिंग से तुम किसी दिन गायब ही हो जाओगे भीड़ में. सो इन ऑर्डर टू मेक योर प्रेजेंस फील, यू नीड टू पार्टिसिपेट, यू नीड टू वॉलेंटियर, यू नीड टू आस्क क्वेश्चंस. अ लॉट ऑफ टाइम यू डोंट गेट द आंसर बट यू डोंट आस्क क्वेश्चंस टू मैम. मैम मुझे समझ में नहीं आया, प्लीज एक्सप्लेन कर दो. हम हमेशा इंतजार करते हैं, कौन पूछेगा, कौन पूछेगा, राइट? मैम वी थिंक कि मैम अदर हमारे क्वेश्चन पूछ लेगा, मैम कोई और है वो हमारा क्वेश्चन पूछ लेगा, वी थिंक दैट. सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट व्हेन यू आस्क, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू स्पीक अप बिकॉज़ द मोर यू स्पीक अप द मोर बेटर यू बिकम, द मोर कॉन्फिडेंस यू बिकम. एंड व्हेन यू बिकम कॉन्फिडेंट तो डर तो होगा ही नहीं और लोग तुम्हें और नोटिस करने लगेंगे. नाउ टेल मी व्हाट आर सम ऑफ द बेनिफिट्स. What are some of the benefits if you show them your presence in a good manner? What are the benefits for you? Ma'am, like very good. Ma'am, like complete cheez batani hai. Ma'am, like koi competition. Wait. Khushi told the right answer. Firstly, you inspire others. It will create a good impression. You inspire others. Are kitni achhi bachchi hai Khushi to, right? So what are you doing? You are inspiring others. It creates a good prayer. What else? Yeah, Asta. Yes, karenge.
तो मैम जैसे हम कोई कॉम्पिटिशन है तो मैम हमें उसमें चूज कर जा सकते हैं कि वाह ये तो कितने अच्छे बच्चे हैं तो इसमें तो ये जरूर कर लेंगे, और कोई बैड है तो नहीं ये तो हमेशा डरती रहते हैं तो बिल्कुल भी नहीं कर पाएंगे। एग्जैक्टली, सो आस्था सेड राइट, सो यू गेट मोर अपॉर्चुनिटीज। और होगा जब मोर अपॉर्चुनिटीज मिलता है तो क्या बनते हैं नोटिस, और नोटिस होने से क्या बिल्ड होता है हमारे अंदर कॉन्फिडेंस। कॉन्फिडेंस, एंड मैम कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि मैम उनको लगता है कि हमारे अंदर सारी क्वालिटीज है और मैम वो इसी कॉन्फिडेंट के अंदर होते हैं, बट मैम उनमें होती कोई क्वालिटीज नहीं है, बट मैम वो अपने आप को बहुत ही ज्यादा शो ऑफ करते हैं। मैम जैसे मैथ्स का एग्जाम में ये तो हमें क्वेश्चन आता है, और क्वेश्चन जब भी आ जाए तो हम सोचते हैं पहले सबको बता देते हैं कि हमारे इतने मार्क्स आएंगे, बट मैम जब आते नहीं है तो उनको भी एक गिल्ट फील होता है, और हमने तो सबको बता दिया। सो बट दैट इज नाउ अगेन मेकिंग योर प्रेजेंस फील इन अ नेगेटिव मैनर, राइट? सो द चॉइस इज ऑन अस, व्हाट्स हाउ यू वुड वांट टू बी रिमेंबर्ड। डू यू वांट टू मेक योर प्रेजेंस फील इन अ पॉजिटिव मैनर और अ नेगेटिव मैनर? बिकॉज अगर ऑनेस्ट हो तो भी तुम्हारा प्रेजेंस फील होगा, डिसऑनेस्ट हो तो भी तुम्हारा प्रेजेंस फील होगा कि ये डिसऑनेस्ट बच्चा है, पर लोग उसी को पसंद करेंगे जो ऑनेस्ट है, राइट? सो सम ऑफ द बेनिफिट्स एज यू सेड इज इट क्रिएट्स अ गुड इम्प्रेशन, इट्स क्रिएट्स अ good, you inspire others. Asta said you get more opportunities, you build confidence, then you then what will happen? You receive praise and appreciation, your parents will be proud of you, and you will be successful in life. So very, very important in life that you need to go ahead and make your presence felt by doing the good and great things in life. All right? Yes, ma'am. So, we will play a nice game next time. The class is already over. So take care of yourself. All the best for your exams and study really well. Okay? Thank you, ma'am. Okay, bye, ma'am. So take care. Bye-bye, everyone. Bye, ma'am. Have a nice day. Have a nice day. Bye, ma'am. Have a nice day. Bye, ma'am. Take care. Bye, ma'am. Take care, ma'am. Bye, ma'am. Good afternoon. Have a nice day. Bye, ma'am. Bye, ma'am. Bye, ma'am.